नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कुशवाहा। स्वागत आप सभी का कुशवाहा टेक्निकल में। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं कुछ अमेजिंग फैक्ट्स के बारे में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फैक्ट नंबर 1, क्या आपको पता है कि एक ऐसा भी इंसान है जिनकी हिचकी 68 ईयर्स तक चलती रही। जी हाँ, उनका नाम है चार्ल्स ऑसबर्न। उनका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज है। जी हाँ दोस्तों, इनकी हिचकी, चार्ल्स ऑसबर्न की हिचकी 68 ईयर्स तक चलती रही थी। फैक्ट नंबर 2, आपको तो पता ही है कि लंदन एक बहुत रिच सिटी है और रिच सिटी के साथ साथ उसकी सिक्योरिटी भी बहुत हाई है। इसलिए लंदन के पुलिस के पास लैम्बोर्गिनी फरारी जैसे कार होती हैं, जो यहाँ पर अमीरों के पास होती हैं, वो वहाँ पर पुलिस वालों के पास होती हैं कि वो और टाइट सिक्योरिटी कर सके। फैक्ट नंबर 3, क्या आपको पता है कि वर्ल्ड की पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि अगर आप हर इंसान से 1 सेकंड के लिए मिलते हैं तो आपको 244 ईयर्स लग जाएंगे सभी इंसान से मिलने में। फैक्ट नंबर 4, क्या आपको पता है कि अगर आप पृथ्वी को डिग करते हो बिल्कुल ऊपर से लेकर नीचे तक, तो अगर आप उस होल में जंप करोगे तो आपको 42 मिनट 22 सेकंड्स लगेंगे पूरा ऊपर से नीचे तक जाने में। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि हमारी पृथ्वी कितनी बड़ी है। आपको तो पता ही है कि होमवर्क करना किसी को भी अच्छा नहीं लगता है, लेकिन क्या आपको पता है कि होमवर्क का आविष्कार किसने किया था? जी हाँ, होमवर्क का आविष्कार रॉबर्टो नेवलिस ने किया था अपने स्टूडेंट्स को पनिशमेंट के तौर पर। फैक्ट नंबर 6, क्या आपको पता है कि अगर 1% की पानी हमारे शरीर में कम हो जाती है तो हमें प्यास लगती है, और वही परसेंटेज 10% हो जाए तो हमारी मौत भी हो सकती है। तो पानी हमारे शरीर के लिए इतना महत्वपूर्ण है कि अगर 10% पानी की कमी होते ही हमारी मौत हो सकती है। फैक्ट नंबर 7, आपको तो पता ही है चांद पर पहला कदम रखने वाला इंसान नील आर्मस्ट्रांग था, लेकिन चांद पर चलने वाला आखिरी इंसान जीन जर्मन ने अपने बेटी के कहने पर उसने उसका वहाँ पर नाम लिख दिया। जी हाँ, चांद पर उसने अपने बेटी का नाम लिखा था। फैक्ट नंबर 8, आपको तो पता ही है कि रूस दुनिया का सबसे बड़ा देश है, और आपको ये भी पता होना चाहिए कि रूस के पास सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन्स हैं। जी हाँ, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन्स रूस के पास ही हैं। इसके पास 84,000 न्यूक्लियर वेपन्स हैं, जो कि बहुत ज़्यादा होती हैं। फैक्ट नंबर 9, आपने कभी ना कभी कुमार सानू का नाम तो सुना ही होगा, लेकिन क्या आपको पता है कुमार सानू के पास ऐसा रिकॉर्ड है जो अभी तक कोई नहीं बना पाया। जी हाँ, कुमार सानू ने एक दिन में 28 गाने रिकॉर्ड किए थे, और वो इतने बड़े सिंगर हैं कि उनका आज तक सारे गाने सुने जाते हैं। फैक्ट नंबर 10, क्या आपको पता है कि एप्पल कंपनी में हर तीसरा व्यक्ति इंडिया का है, और एप्पल की जो लोगो है वो पहले न्यूटन था, और एप्पल का जो प्रोसेसर है वो सैमसंग बनाती है। जी हाँ, एप्पल अपना प्रोसेसर खुद नहीं बनाता, उसका प्रोसेसर सैमसंग बनाता है। दोस्तों मुझे आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।